क्या आपको पता है दोस्तों कि एक ऐसा विमान भी था जिसे कभी मारकर नहीं गिराया जा सका। ये विमान SR-71 था जिसे अमेरिका ने बनाया था। ये एक स्पाई प्लेन था जो आसानी से रूस की सीमा के अंदर घुसकर स्पाई मिशन करता और रूस भी इसे कभी नहीं रोक सका, क्योंकि इस विमान की स्पीड 3 से 3.5 मैक थी, जिसे उस समय के किसी भी एयर डिफेंस सिस्टम द्वारा नहीं रोका जा सकता था, क्योंकि उस समय की एंटी एयरक्राफ्ट मिसाइल की स्पीड 1.5 से 2 मैक तक ही थी। इस विमान को 1964 में बनाया गया था और 1919 में इसे बंद कर दिया गया। इसके नए वेरिएंट पर भी काम चल रहा है।